अस्सलाम वालेकुम गाइस, वेलकम बैक टू माय न्यू व्लॉग। आज मैं इतने दिनों बाद फिर से एक व्लॉग बना रहा हूँ। तो यार ये जो इनकी डंडी है ये इन्होंने तोड़ दिया और वो देखे रिंग नेक कैसे ऊपर चढ़ के बैठे हुए हैं। और वो जो हम ऑस्ट्रेलियन पैरट्स लाए थे ये इसके काम देखे। ये बाहर निकलने की कोशिश कर रही है। ये तोती है और दो तोते और एक तोती अंदर ही है। तो इस साल जिन तोतों की हमने ब्रीड लेनी है वो येलो प्लमेड, रैंडम और ब्लू है कि और पता नहीं कौन से हैं। और इन्होंने भी अपनी इधर से डंडी तोड़ दी है और भी इसने मुंह बाहर निकाला है आज तो अभी इधर ठीक है। अब इसने फिर अपना सारा अंदर कर लिया। अब इनके बैठने की कोई जगह नहीं है। कोई कहाँ बैठा हुआ था, कोई कहाँ, वो ऑलिव उधर लमका हुआ है, प्लमेड उधर लमके हुए हैं। इन्होंने अपनी जगह बनाई हुई है। इनका मतलब इधर इनके लिए पंखा भी लगवाया है। और ये मरती इसने भी अपनी जगह बना ली है इधर बिल्कुल इसके घर के साथ। वो भी अपनी है और बस।